children. Today's topic sound of O. Sound of A, E, I को हम पहले 3 वीडियोस में दे चुके हैं. ये साउंड ऑफ O लेटर 4 है जो इस वीडियो में हम आपको समझाएंगे. हमारे 5 वोवेल्स होते हैं A, E, I, O, U और O हमारा 4th पे आता है. ओके, सो लेट्स O का साउंड आता है O, स्मॉल O के साथ. लेकिन इसका जब हम प्रोनाउंसिएशन करते हैं तो इसको हम U, स्मॉल छोटे U के साथ, बड़े U के साथ, इसके कई प्रोनाउंसिएशन होते हैं. सो लेट्स बिगिन. कॉट, DOT डॉट, HOT हॉट. जो साउंड आ रहा है वो किसका है? O. POT पॉट, ऑट. ओके. DOG डॉग, HOG हॉग, FOG फॉग, LOG लॉग. BOX बॉक्स, FOX फॉक्स, COY टॉय, BOY बॉय, COD कॉड, ROD रोड, MOP मोप, TOP है. यहाँ पे हमने 4 लेटर्स में जो लिए हैं, यहाँ डबल O, BOOK. अब यहाँ जो साउंड आएगा, जो प्रोनाउंसिएशन होगा वो बुक, स्मॉल U के साथ, बुक. COOK कुक, BOOT बूट. ओके, यहाँ पे आ गया जो साउंड है वो बड़े U का, LOOT लूट, STOOL स्टूल, WOOL वूल. ओके, साउंड O को भी हम अलग अलग तरीके से प्रोनाउंसिएशन करते हैं. जैसे अब यहाँ पे आपने देखा 3 वर्ड्स में बॉक्स, यहाँ पे हमने देखा बुक, बूट, लूट, स्टूल. तो ये प्रोनाउंसिएशन अलग है लेकिन साउंड और O में ही आता है. नेक्स्ट है मैच द राइमिंग वर्ड्स. साउंड O के राइमिंग वर्ड्स को हम मैच करेंगे. कुक, BOOK बुक से मैच होगा. जो उसका प्रोनाउंसिएशन है बुक, सेम होना चाहिए, तब मैचिंग ठीक होती है. फॉक्स बॉक्स, मून नून, कूल स्टूल. ओके, तो आप रिवाइज करेंगे.